हेलो टेंथीज, वेलकम बैक टू माय चैनल एनसीईआरटी पिन पॉइंट, जहां हम और आप मिलकर 10th क्लास साइंस की सभी एक्टिविटी को स्टडी करते हैं जो आपके आने वाले बोर्ड एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं। आज हम चैप्टर 2 एसिड्स, बेस एंड सोल्ट्स की एक्टिविटी नंबर 2.3 को स्टडी करेंगे, जो कि डेमोन्स्ट्रेट करती है एसिड और मेटल्स की रिएक्शंस को। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज की एक्टिविटी। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव टू ऑब्जर्व एंड डेमोन्स्ट्रेट द रिएक्शन ऑफ डाइल्यूट एसिड विद मेटल एंड टू टेस्ट फॉर द इवोल्यूशन ऑफ हाइड्रोजन गैस। मटेरियल रिक्वायरमेंट में जिंक ग्रेन्यूल्स, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, टेस्ट ट्यूब, डिलीवरी ट्यूब, 1 होल्ड रबर क्रॉक filled with a soap solution container, कैंडल एंड मैच स्टिक्स। प्रोसीजर में टेस्ट ट्यूब में लगभग 5 ml डाइल्यूट H2SO4 लेंगे और इसमें जिंक ग्रेन्यूल्स के कुछ टुकड़े डालेंगे। जैसे ही जिंक ग्रेन्यूल्स H2SO4 में डालते हैं तो जिंक ग्रेन्यूल्स के सरफेस पर गैस के छोटे छोटे बबल्स बनने लगते हैं और टेस्ट ट्यूब भी हल्की सी गर्म हो जाती है, तो इट मीन्स ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। डिलीवरी ट्यूब से आने वाली जो भी गैस बन रही है सोप सॉल्यूशन में जाकर सोप बबल्स बनाती है जो हवा में ऊपर उड़ते हैं। तो इसमें हम एक टेस्ट करते हैं, फ्लेम टेस्ट या पॉप साउंड टेस्ट कहते हैं। इस टेस्ट में जलती हुई कैंडल सोप बबल के पास ले जाई जाती है तो बबल पॉप साउंड के साथ बर्स्ट होता है और फ्लेम थोड़ी देर के लिए ब्लू कलर में बर्न होती है। कंक्लूजन में इस एक्टिविटी का मेन पर्पस ये है कि ये दिखाना कि मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो मेटल एसिड में से हाइड्रोजन गैस को डिस्प्लेस करते हैं, क्योंकि बच्चों हमने पढ़ा है कि एसिड के पास क्या होता है, H आयन होते हैं। एंड मोस्ट ऑफ मेटल जो कि हाइड्रोजन से ऊपर हैं वे सभी हाइड्रोजन को उसके एसिड से डिस्प्लेस कर देते हैं। तो रिएक्शन आपको नीचे दिख पा रही है। जिंक को जब H2SO4 के सॉल्यूशन में मर्ज करते हैं तो ZnSO4 और हाइड्रोजन गैस आपको मिलती है। अब बात करेंगे इसके एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की।